कितनी भी पुरानी से पुरानी खांसी हो, सूखी हो या बलगम वाली हो, 5 मिनट के अंदर गायब हो जाएगी। हाय फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ 3 ऐसे घरेलू नुस्खे जिसे इस्तेमाल करने के बाद आपकी खांसी कब छूमंतर हो जाएगी आपको पता भी नहीं चलेगा। बच्चे हो या बुजुर्ग सभी इसे इस्तेमाल कर सकते हैं, कोई इसका साइड इफ़ेक्ट नहीं है। साथ ही घर में मौजूद, किचन में मौजूद चीज़ों से हम इन नुस्खों को बनाने वाले हैं। आइए देखते हैं इन नुस्खों को हम कैसे बना सकते हैं और कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं। हाय फ्रेंड्स, मैं गीता वर्मा, गीता किन्नू रेसिपीज हिंदी में एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। फ्रेंड्स, अगर आज का मेरा ये वीडियो आपको पसंद आता है तो वीडियो को कर दीजिएगा लाइक, दूसरों के साथ शेयर करिएगा, कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिएगा। चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके जरूर जाइएगा ताकि आपको मेरी वीडियोस का नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम मिल जाए। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहली जो रेमेडी है उसके लिए हमें क्या करना है, हल्दी लेनी है। जिसे हम सब्जी में यूज़ करते हैं वही हल्दी है, नॉर्मल जो सभी के घर में अवेलेबल होती है। आपको क्या करना है, जब भी आपको खांसी उठे 1 छोटा चम्मच हल्दी को अपने मुंह के अंदर डालना है, एक कोने में दांत के नीचे दबा सकते हैं और इसे जैसे हम लौंग चूसते हैं दांत के नीचे दबा के, बिल्कुल वैसे ही इसे आपको धीरे धीरे चूसना है ताकि जो हल्दी है वो आपके सलाइवा के साथ, आपके थूक के साथ धीरे धीरे आपके गले में जाए और जैसे जैसे ये गले में जाएगी गले के इन्फेक्शन को दूर करेगी। तो ये जो रेमेडी है वो सूखी खांसी वालों के लिए बहुत ही असरदार है। अगर आपको सूखी खांसी हो गई है तो इस रेमेडी को आप इस्तेमाल करिए, आपको बहुत ज़्यादा आराम मिलेगा। एक दिन में 3 से 4 बार आप इसे इस तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं। जब भी खांसी उठे तभी आपको मुंह में हल्दी डालनी है और इसे धीरे धीरे चूसते रहना है ताकि ये धीरे धीरे अंदर गले में जाए और अपना असर दिखाए। आपको बहुत आराम मिलेगा। आप खुद बोलेंगे कि मैम वाकई बहुत कमाल हो गया, इस रेमेडी से हमें बहुत ज़्यादा आराम मिला। तो ये रेमेडी बड़ों के लिए है क्योंकि बच्चे जो हैं वो हल्दी इस तरह से नहीं ले पाएंगे क्योंकि थोड़ा सा इसमें कड़वाहट होती है। तो उनके लिए मैं एक दूसरी रेमेडी बताऊंगी जो कि बच्चे भी इस्तेमाल कर सकते हैं, बड़े भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये जो रेमेडी है बहुत ही कमाल की है। अब आते हैं दूसरी रेमेडी पे। उसके लिए क्या करना है, सिर्फ 1 टीस्पून आपको लेनी है हल्दी। यहाँ पे मैंने 1 चम्मच जो घर का चम्मच होता है हल्दी ली है और इसके अंदर 1 चम्मच में शहद मिला रही हूँ। जो शहद होता है वो भी गले के इन्फेक्शन को कम करता है, दूर करता है। कितनी भी खांसी हो आपकी दूर हो जाती है। तो यहाँ पे क्या करना है, हल्दी और शहद ये सिर्फ 2 चीज़ें हमें इस्तेमाल करनी है और इसका हमें पेस्ट बनाना है। मैं आपको दिखाती हूँ किस तरह से। जब इसे मिलाएंगे ना तो एक गाढ़ा सा पेस्ट बन जाएगा हल्दी और शहद। अब मेरे बहुत सारे व्यूअर हैं जो कि शुगर पेशेंट हैं, वो बोलते हैं कि मैम हम हनी यूज़ नहीं कर सकते। तो उनको कौन सी रेमेडी यूज़ करनी है, पहली वाली जो फर्स्ट रेमेडी मैंने आपको बताई है वो शुगर पेशेंट के लिए है। और ये जो रेमेडी है शुगर पेशेंट को छोड़ के बाकी सभी ले सकते हैं, चाहे बच्चा छोटा हो, चाहे बुजुर्ग हो, चाहे जवान हो, हर किसी के लिए ये रेमेडी है और बहुत ही आसान है और इसे लेना सबके लिए बहुत आसान रहेगा। कोई भी दिक्कत इसमें नहीं आती है। तो इस तरह का गाढ़ा सा पेस्ट आपको हल्दी और शहद से बना लेना है। अब जब भी आपको पूरे दिन में खांसी उठे तब इसको आपको थोड़ा थोड़ा चाटना है। जब आप इसे चाटेंगे ये आपके गले में जाएगा, आपके इन्फेक्शन को दूर करेगा। तो सूखी खांसी हो चाहे आपकी बलगम वाली खांसी हो, दोनों खांसी में इस रेमेडी को इस्तेमाल कर सकते हैं। आपको खुद फ़र्क नज़र आएगा और जब इसे आप यूज़ करेंगे आप मुझे खुद लिखकर बताएंगे कि मैम वाकई बहुत ज़्यादा आराम मिला इससे। अब आते हैं तीसरी रेमेडी पर। उसके लिए मैंने यहाँ पे एक बड़ा सा अदरक का टुकड़ा ले लिया है और इसे अच्छे से धो लिया है। धोना ज़रूरी है, कई बार मिट्टी वगैरह लगी रहती है और वैसे भी धोकर यूज़ करेंगे तो रेमेडी ज़्यादा फ़ायदेमंद होगी। तो यहाँ पे मैंने इसका छिलका नहीं उतारा है, आपको भी छिलका नहीं उतारना है। इस तरह से इसे कद्दूकस कर लेना है, बारीक वाले कद्दूकस से। तो
करीब 2 इंच अदरक के टुकड़े को मैं इस तरह से कद्दूकस कर रही हूँ। अगर आप ज़्यादा क्वांटिटी में बनाना चाहते हैं तो ज़्यादा भी बना सकते हैं। तो इस तरह से आपको इसे कद्दूकस कर लेना है। कद्दूकस करने के बाद यहाँ पे आपको क्या करना है, इस तरह का पतला सूती कपड़ा लेना है और उसके अंदर इस अदरक को इस तरह से रख लेना है। हमें इसका रस निकालना है, ये देखिए इस तरह से, और इससे बहुत ही आसानी से रस निकल जाता है। अब चाहे तो आप इसे मिक्सी में ग्राइंड करके भी इसका रस निकाल सकते हैं, नहीं तो मेरी तरह कद्दूकस करके भी निकाल सकते हैं। अब इसे जब हम निचोड़ेंगे तो आप देख सकते हैं कितना सारा इसमें से जूस निकल रहा है, अदरक का रस निकल रहा है। तो हाथ को अच्छे से साफ कर लीजिएगा, क्योंकि गंदे हाथ से बनाएंगे तो कोई फ़ायदा नहीं है रेमेडी बनाने का। अच्छे से हाथ को धो लीजिएगा। फिर इस तरह से जब अदरक को निचोड़ेंगे तो इसमें से काफ़ी सारा जूस निकलेगा, और यहाँ पे 1 टेबलस्पून के करीब इसमें जूस निकला है। मैं उसी के हिसाब से आपको रेमेडी बता रही हूँ, जितना इसमें निकला है 1 टेबलस्पून जूस के हिसाब से। तो ये हमारा जूस हो गया। अब इसके अंदर हमें क्या डालना है वो भी मैं आपको बताती हूँ। इसके अंदर जो अगली चीज़ मैं यहाँ पे डालने वाली हूँ वो जो शहद होता है, उसे बच्चे को आप वैसे भी चटा सकते हैं, वैसे भी बहुत ज़्यादा हेल्दी होता है। जब इसके साथ हम मिलाएंगे तो इससे आपकी खांसी बहुत जल्दी दूर होगी। तो इस तरह से आपको शहद को और अदरक के जूस को मिला लेना है, और इसे जब आप मिलाएंगे तो ये एक सिरप तैयार हो जाएगा, जिसे कोई भी बड़ा छोटा बच्चा कोई भी ले सकता है, बुजुर्ग ले सकते हैं। और इसमें मैं एक चीज़ और मिलाऊंगी जिससे ये रेमेडी और इफ़ेक्टिव हो जाएगी। पर जब वो चीज़ मिलाएंगे ना तो वो बच्चे को मत देना, छोटे बच्चों को नहीं देना, बड़े बच्चों को दे सकते हैं। तो ये तो इस तरह का सिरप हमारा तैयार हो गया, जो कि छोटे बच्चे बड़े कोई भी ले सकता है। छोटे बच्चों को थोड़ी कम क्वांटिटी में दीजिएगा, आधा चम्मच दीजिएगा। बड़े जो हैं वो 1 चम्मच पूरा भर के ले सकते हैं। और जब भी खांसी उठे तब आपको इसको लेना है 3 बार, 4 बार, 5 बार, कोई दिक्कत नहीं होती है, कोई भी इसका साइड इफ़ेक्ट नहीं है। तो ये तो हो गया हमारा सिंपल सा सिरप, जो कि वाकई बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव है। ऐसा नहीं है कि इसमें हमने सिर्फ 2 चीज़ें मिलाई है तो इफ़ेक्टिव नहीं होगा, बहुत इफ़ेक्टिव है। अब इसको और भी ज़्यादा इफ़ेक्टिव बनाने के लिए यहाँ पे मैंने लिया है फ्रेशली कुटा हुआ काली मिर्च का पाउडर। मैंने काली मिर्च को कूटा और यहाँ पे थोड़ा मोटा मोटा ही कूटा है, आप चाहे तो बारीक पाउडर भी बना सकते हैं। पर यहाँ पर आपको पहले से पिसा हुआ काली मिर्च का पाउडर इस्तेमाल नहीं करना है, वो फिर रेमेडी आपकी अच्छी नहीं बने, क्योंकि जो काली मिर्च का पाउडर होता है ना, कुछ दिनों बाद वो ख़राब हो जाता है। तो आपको उसी टाइम कूटना है और उसी टाइम यूज़ करना है। इस रेमेडी को आप 2 से 3 दिन बना के रख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। जब भी आपको लगे कि खांसी उठ रही है तब आपको इसे लेना है। अक्सर क्या होता है, रात को सोते टाइम बहुत ज़्यादा खांसी उठती है, तो भी आप इसे 2 से 3 बार ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होती है, और बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव रेमेडी है, आपको बहुत आराम मिलेगा। तो ये थी हमारी आज की 3 रेमेडीज़, जो कि आपको बहुत ज़्यादा आराम दिलाने वाली है। कितनी भी पुरानी खांसी बलगम हो, आपका सब दूर हो जाएगा। आज का वीडियो हेल्पफुल लगा हो तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा।